પુણા પોલીસ મથક વિસ્તારમાં આવેલ નવા કમેલા ખાતે મહિલા બુટલેગરનો આતંક સામે આવ્યો છે મહિલા બુટલેગરના માણસોએ નિર્દોષ યુવકને ઢોર માર મારતા લોહીલુહાણ હાલતમાં હોસ્પિટલમાં ખસેડાયો છે પુણા પોલીસ મથક વિસ્તારમાં આવેલ નવા કમેલા ખાતે મહિલા બુટલેગરનો આતંક સામે આવ્યો છે મહિલા બુટલેગરના માણસોએ નિર્દોષ યુવકને ઢોર માર મારતા લોહીલુહાણ હાલતમાં હોસ્પિટલમાં ખસેડાયો છે આજકાલ બુટલેગરો બેફાન બની સામાન્ય નિર્દોષ લોકોને ધમકી અથવા મારવાની ઘટનાઓ છાસવારે બનતી હોય છે અને તેના વિડીયો સોશિયલ મીડિયામાં વાયરલ થતા હોય છે ત્યાં પુણા પોલીસ સ્ટેશનની હદમાં મહિલા બુટલેગરનો આતંક સામાન્ય લોકો પર જોવા મળ્યો છે ભાભી નામના મહિલા બુટલેગરના માણસોએ એક યુવકને ઢોર માર મારતા લોહી લુહાણ હાલતમાં સારવાર અર્થે સ્મીમેર મેડિકલ હોસ્પિટલમાં ખસેડાયો હતો આ અંગે યુવકે પુણા પોલીસ સ્ટેશનમાં ફરિયાદ આપી હતી पीआई पास न्याय की मांग कर रही वधु महिला फरियादी आक्षेपो करता कहियो होतो कि आ महिला बुटलेगर पासा जई आवी पछि पण दारू नो धंधो चलावी रही छे आंगे वधु तपास पुना पुलिस करी रही छे मेरा नाम साईशता मेमूष शाह है मैं नए कमेले पे रहती मेरा लड़का विमल लेने गया तो वहां पे दादू वाले के उधर तो उसके लड़के ने मेरे लड़के को पछीटा गिराया पानी का तो मेरे लड़के ने बोला तूने क्यों गिराया पानी का छिटा तो बोले जा बोले तो मेरे लड़के को खेस तान के ये लोग मारने लग गए मोबाइल छिंदाले ना मोबाइल छीन के ये लोग ने बोले थे मोबाइल लेने आ जा बोले घर के ऊपर बोले तो उसने दो दोस्तारों को लेके गया क्या चल भाई बोले मोबाइल लेकर आएंगे भाई मेरा मेरी अम्मी मेरे को चिल्लाएंगी तो मोबाइल लेने गए तो दोस्तार लोग खड़े थे तो दोस्तार को पीछे धक्का मार देना ना मेरे लड़के को गिरोण बना लिए ग्राउंड बना के मेरे लड़के को हमला करे लोग ने मारे दुनिया भर का इधर छः सात टाके आए ले इधर मारे ले में लथपथ होकर मेरा लड़का आया इसने मारा और क्या धंधा वो धंधा दारू का धंधा करते उसने ये एक इंसान मेरा लड़का नहीं है उसने कई बार ऐसे लड़कों को मारे ले घर पे बुला के मारती वो लोग तीन चार औरतें थी पंकज था उसका जवई था उसकी दोनों लड़कियाँ थी वो भाभी भाभी बोलते भैया नहीं बोलते उसको वो कहती बोले मैं कुछ नहीं कर सकते तुम लोग मेरा जो करना है तुम कल पुलिस स्टेशन में भी मेरे को धमकिया दे रही थी वो बोले तुम लोग तुम लोग जो करना है वो कर लो बोले हम तो लोग छुट ही जाएंगे पर तुम लोगों को छोड़ने की नहीं बोले तुम तो एफ आई आर ले लो बोले कौन सा विस्तार पुलिस स्टेशन मेरा है? निम्बायत ए पूना पुलिस स्टेशन लगता पुलिस के पास आप गए तो क्या पुलिस वाले पास गए तो पुलिस वाले ने हमारे को मतलब एफ आई आर में लिखे सब कुछ लिखे ना फिर वो लोग ने दो दिन हक ना शाम को एक दिन हक सुबह में शाम को छोड़ दिया वो लोग ने वो लोग ने मतलब थोड़ी बहुत मदद करे फिर बाद में यूँ कहते वो लोग भी के बोले लड़के की गलती थी मेरा लड़का अकेला थोड़ी गया था अकेला गया तो दस बारह जन थे वो लोग ना वहाँ पे कैमरे भी लगे हुए मेरे को बस इंसाफ चाहिए बस मुझे कि मैं लड़के की जान जा सकती थी, थी कल के दिन तो दारू कई दारू का धंधा ये बंद कराओ ये एक बार का नहीं है ये ये बार बार ये ये बार बार ये होता है ऐसा कितनी बार लड़कों को ये बुला के मारे ले ना दो तीन बार फांसे में गए ले वो औरत भाभी करके दो तीन बार फांसे में गए ले वो औरत पूना पुलिस स्टेशन के पीआई को क्या बोलना चाहते हो कि दारू का धंधा चलता और मैं बस दादा है मैं पूना दादागिरी करते मैं पूना पुलिस स्टेशन को सर को यही पिहाई को यही बोलना चाहती मेरे को इंसाफ चाहिए ना बस मैं ये दारू का धंधा ये बंद कराए ये लोग बहुत दादागिरी करते उसके इतने इतने बच्चे छोरी चक्ू लेके निकलते भाई उसकी माँ को बोलने चाहते तो माँ घर में खींच के मारती हुई वहाँ पे कैमरे भी लगे हुए अगर मेरे मेरे पे विश्वास नहीं तो पुलिस वाले ने वहाँ से कैमरे लेकर आए ले न उनके पास भी कैमरा है लोग ने मोबाइल में भी चेक कर रहे चलाते हैं। कम से कम बीस एक साल हो गए उसको दारू का धंधा चलाते हैं पुलिस का वो मुझे नहीं पता एक्शन लेती नहीं लेती पर दो बार फांसे में गए दो तीन बार फांसे में गए एक्शन नहीं ले रहे वो अभी मेरा लड़का इतना ज़्यादा सीरियस है हद से ज़्यादा उसका पूरा खून में भरा हुआ है हमारे आगे पीछे कोई नहीं है बस मैं सर को इतना कहना चाहती कि मेरे को इंसाफ चाहिए मुझे इंसाफ चाहिए बस